बच्चों का रमजान, बच्चों का रमजान। अस्सलामुअलैकुम। हमारी आज की नेकी है छींक का जवाब देना। तो चलें आए बढ़ते हैं आज की नेकी की तरफ। यरहमकुल्लाह। इसका क्या मतलब है भाई? इसका मतलब है अल्लाह तुम पे रहम फरमाए। यरहमकुल्लाह नहीं भाई, जब खुद को छींक आए अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, जब किसी दूसरे को छींक आए तो यरहमकुल्लाह कहते हैं। अच्छा भाई,